अब थोड़ी ना लगवाएं इंजेक्शन। अब इंजेक्शन का करूँगा जब तुम्हें दवा चलेगी तो मतलब नहीं कह रहा हूँ, जैसे इंजेक्शन थोड़ी ना लगवानी पड़ेगी अब ना। और पहले बिना इंजेक्शन बिना गोली के चैन ना इंजेक्शन लगे जरूर लगते क्या दिल खत जा तो दिल खत ना हो जब दिल खत तो एकदम थी जो समझ लो नौलाती के भैया प्राण गए तो नौलाती के ऊपर किनारे हाँ तो जानो का भैया मैं तो बेटा खाने का तुम जंगल पेशा नौलाती खटिए ले जाएगी। और जो पेट में जो अफराफन रहकर तो हाँ वो भारीपन भारी का भूख ही ना लगाती। गैस के मारे पेट ऊपर जातो सो जाओ फिर गैस ही गैस ज्यादा है। अब गैस में कितना अंतर है? अब गैस ना कहती गैस में और जो मतलब जो भूख ना लग रही है अब तो नौके भैया जो हंसे करिए बात है भैया 4 रोटी खा ले तू कैसे बता दो तो भैया 24 घंटा ही रोटी खाते दोपहर अब भैया 10 साले खा ले तो 10 सवेरे खा और तू झूठ मानवा और कश्मीर रोड मिले ना तो ये सब जब भूख लगा अब हो गया ना क्योंकि पहले इच्छा ना करती अब इच्छा ना सुन अब इच्छा ज्यादा करते हैं अब तो 9 लाख भूखा लगाती है। हाँ तो JIT 14 एंड श्वास संजीवनी और कफ सिरप ये 3 चीजें लगातार यूज कर रहे हैं ना जो पानी में डाल के हाँ गर्म पानी थी है ना और ये दोनों गर्म पानी से जो गर्म पानी थे जो गर्म पानी थी बिल्कुल सही बात है। अब जैसे ये गोली मुकरने मटे आई आज पी रहे हैं। अच्छा तो जैसे मेरे को ये बताओ जैसे पहले ज्यादा सांस की दिक्कत रही करती तो सांस में अब अंतर आओ है अब ये तो अंतर हुआ क्या खाना पच जाए तो खा जाए खूब। हाँ कहाँ है आ जाओ अब भैया तो आ गए तो लला तू नंदरोली काका न गाओ तू अरे अम्मा कचमा तुझे ऐसे तो बड़ी काटन मतलब 3 साल से दिक्कत है लमसम है ना 3 साल से ना दिक्कत में बहुत है। दिक्कत तो तुम्हें सब पूरी बता दी मैंने कि दिक्कत जब तक है होता तो पूरी जिंदगी निकलेगी ना मान ले सबसे दिक्कत कोई बालक ना खांसी तो तब है बहुत खांसी कटिया ना आए एकदम से रिलीफ तो खैर मुश्किल है क्योंकि जो बलगम की दिक्कत होती है ना वो बगलम ना जकड़ लेते हैं तो पहले बहुत आओगे जैसे ये यूज करनी स्टार्ट तो जो दवाई देते ना तब खूब आवती बगलम तो और अब तुम्हारी दवाई दी तब आपको आए अब करे जाके को करे। थैंक यू दार्जो माइन फैमिली। और अब कब आवे वैसे खांसी तो आवते हैं तो